लोगों को लगता है कि अगर हमारे पास टाइम है और पैसा है तो हम सक्सेसफुल हैं, बट ऐसा नहीं है। क्योंकि मैंने ऐसे कई लोगों को देखा है जिनके पास बहुत ज़्यादा टाइम है बट वो अपने आप को सक्सेसफुल नहीं मानते, और मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है वो भी अपने आप को सक्सेसफुल नहीं मानते। और मैंने ऐसे भी लोगों को देखा है जिनके पास टाइम और पैसा दोनों हैं बट फिर भी वो अपने आप को एक सक्सेसफुल इंसान नहीं मानते। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना, सक्सेसफुल होने का मतलब ये नहीं है कि आपके पास कितना पैसा है या कितना टाइम है, बल्कि सक्सेसफुल आप तब होते हैं जब आप ये मान लेते हैं कि मैं एक सक्सेसफुल पर्सन हूं, एक सक्सेसफुल इंसान हूं। इसलिए जब तक आपके अंदर से ये आवाज ना आए कि मैं एक सक्सेसफुल पर्सन हूं, तब तक आप सक्सेसफुल इंसान नहीं हैं।